वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर जॉइनिंग फ्रेंड्स। आज की वीडियो में आप ये जान पाएंगे क्या इंसान को खांसी के बगैर भी टीबी हो सकती है। यानी आम लोगों में जो कॉन्सेप्ट है कि खांसी और टीबी का जो कनेक्शन होता है, यानी दोनों रिलेटेबल है, दोनों का एक दूसरे के साथ ताल्लुक है। यानी इंसान को खांसी जो कि बहुत टाइम तक रहती है, कई महीनों या कई हफ्तों तक रहती है, यानी ऐसे अफराद में चांसेस होते हैं कि उनके अंदर टीबी पैदा हो चुकी है, ये खांसी जो है टीबी पैदा करने की वजह बनती है। तो आज की वीडियो का सवाल यह है कि आया कोई ऐसी भी टीबी की इकसाम है जो कि खांसी के बगैर पैदा होती है। आज की वीडियो में आप ये जान पाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। इसके लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा, साथ बेल और ऑल के बटन पर लाजमी क्लिक कीजिएगा, क्योंकि इस पर क्लिक करने से आपको हमारी हरने आने वाली वीडियो की अपडेट मिल सकेंगी और आप हमारी वीडियो जो सबसे पहले देख पाएंगे। टॉपिक की तरफ आते हैं फ्रेंड्स कि खांसी के बगैर भी कोई टीबी पैदा हो सकती है। ट्यूबरक्लोसिस जिन अफराद के अंदर पैदा होती है, यानी ये बैक्टीरिया जिन अफराद के अंदर जाता है, वो इन्फेक्शन पैदा करने के बाद जो सिम्टम जाहिर करता है, उसकी पहली अलामत जो है खांसी है। यानी इस बीमारी की सूरत में जो खांसी आती है वो इसकी अलामत होती है कि इंसान को ट्यूबरक्लोसिस जब हो चुकी है। लेकिन टीबी की कई इकसाम है। ट्यूबरक्लोसिस की कई ऐसी इकसाम है जिनमें कोई भी अलामत जो है वो जाहिर नहीं होती है। ट्यूबरक्लोसिस की कुछ इकसाम जो है खांसी जैसी अलामत या सिम्टम को पैदा नहीं करती है, यानी जिन अफराद को ये किस्म होती है उनको खांसी जो है वो नहीं होगी। ट्यूबरक्लोसिस की दो इकसाम जो कि खांसी को पैदा करने की वजह नहीं बनती है, लेकिन ये टीबी इंसान को हो चुकी होती है, वो है हड्डियों और जोड़ों की टीबी, यानी बोन एंड जॉइंट्स टीबी, और इसके अलावा लेटेंट टीबी। ये जो दो इकसाम है, इनकी सूरत में खांसी जैसी अलामत जो वो नहीं पैदा होती हैं, लेकिन टीबी इंसान को जब वो हो चुकी होती है। लेकिन जाहिर बात है इन दोनों एग्जाम की भी सिम्टम्स होंगी, अलामत होंगी। अगर आप टीबी के एग्जाम के बारे में जानना चाहते हैं तो प्लीज चैनल पर इस हवाले से वीडियो मौजूद है, आप इसको सुन सकते हैं। होप फ्रेंड्स आज का टॉपिक आपके लिए इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग रहा, तो प्लीज मजीद अवेयरनेस और गाइड के लिए आगे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ मेरी वीडियो को लाजमी शेयर कीजिएगा। अगर कोई बात सीखने को मिल जाए, कोई बात को अच्छी लगी है, अगर आपको वीडियो वैल्यूएबल लगी है तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया।